अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक है हमारा पीसीसी यानी प्लेन सीमेंट कंक्रीट वर्क। जो हमने जो एक्सकेवेशन मालूम किया था पहले लेक्चर में, जी ठीक है। प्रीवियस लेक्चर में मैंने जो एस्टिमेट फाइंड किया था, हम इसमें इसके लिए पीसीसी वर्क यानी प्लेन सीमेंट कंक्रीट फाइंड करेंगे कि इस पर कितना, मतलब इसका क्वांटिटी कितना आएगा, ठीक है। तो क्वांटिटी ऑफ कंक्रीट एक चारा, ठीक है। जो बेड होता है फाउंडेशन के बेड में जो कंक्रीट इस्तेमाल होता है, हम ये फाइंड करेंगे, ठीक है। ये एक्सकेवेशन प्लान है मेरे पास, ठीक है। और इसके लिए हमने ऑलरेडी एक्सकेवेशन किया है, ठीक है। तो इसकी चौड़ाई ऑलरेडी, यदि लेंथ और चौड़ाई एक्सकेवेशन वाले कंसिडर कर देंगे, ठीक है। इसमें लेंथ लंबाई F1 F2 F3 F4 जितने भी फुटिंग है, कॉलम फुटिंग है या वॉल फुटिंग, ठीक है। तो इसके लिए लंबाई और चौड़ाई वो एक्सकेवेशन वाली कंसिडर होगी, ठीक है। और बाकी डिप जो है एक्सकेवेशन का, यानी जो पीसीसी का जो थिकनेस है, ठीक है। पीसीसी का जो थिकनेस है वो 3 इंच है, ठीक है। ओवरऑल 3 इंच पीसीसी वर्क का थिकनेस है, ठीक है। 3 इंच यानी 0.25 फुट हम प्लेन सीमेंट कंक्रीट चार्ट का डिप कंसिडर करेंगे, ठीक है। इस पर डिजाइन में 3 इंच पीसीसी है, ठीक है। तो ये एक्सेल शीट की तरफ ये पहले से ऑलरेडी लिखा हुआ है, ठीक है। मैं चलो मैं रिमूव करता हूँ, दोबारा ट्राई करता हूँ। ये हमारे साथ F1 F2 F3 आइसोलेट पुटिंग वगैरह लिखे, ठीक है। तो चलिए, लेंथ हमारे साथ बराबर एक्सकेवेशन वाले का यानी 4 है 32 फुट इस तरह। विड भी 6.66 4 वगैरह, ये सब एज इट इज, बस ऐसे ही होगा, ठीक है। लेंथ और विड एक जैसा होगा, बस सिर्फ थिकनेस का फर्क होगा, ठीक है। पीसीसी और एक्सकेवेशन वर्क में सिर्फ थिकनेस यानी डिप का फर्क होगा। ये F2 का लेंथ, चलिए स्टैंडर्ड डिजाइन की तरफ, ठीक है। अच्छा, स्टैंडर्ड डिजाइन में है सबकी थिकनेस 3 इंच 0.25 फुट। तो हम नीचे आएंगे कंट्रोल डी के साथ, ये सारे 0.25 फुट होगा, ठीक है। चलो फार्मूला अप्लाई करेंगे। इज इक्वल टू D4 multiplied by E19 multiplied by चलो इक्वल D19 multiplied by E19 multiplied by ये कॉलम मल्टीप्लाई बाई 0.25 वाला कॉलम, ठीक है। तो इंटर करेंगे, इससे 218.61, ठीक है। ये F2 फाउंडेशन का जो 4 नंबर से उसका क्वांटिटी होगा। तो चलिए फार्मूले से इम्प्लाई करेंगे कंट्रोल डी के साथ, कंट्रोल प्लस डी। तो ये आएगा सारे का सारे फार्मूला कॉपी हुआ, ठीक है। जब हम ये करेंगे तो इसके बाद क्यूबिक फुट में हम टोटल प्लस करेंगे कि हमारे पास टोटल कंक्रीट वर्क कितना होगा, ठीक है। ठीक है, टोटल कंक्रीट वर्क कितना होगा, इज इक्वल टू सम अप, इज इक्वल टू सम ब्रैकेट शुरू टॉप पर 218 से लेकर एंड तक का, ठीक है। तो ये आएगा 482.25 से, ठीक है। ये हमारे साथ टोटल क्वांटिटी है। तो ये हम क्यूबिक फुट में क्यूबिक मीटर में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो ये सेफ्टी वाला सेल डिवाइड बाई 35.31, ठीक है। क्योंकि एक क्यूबिक मीटर हमारे साथ बराबर है 35.31 सेफ्टी। तो इससे आएगा 13.67 क्यूबिक मीटर, ठीक है। हमारे पास टोटल पीसीसी क्वांटिटी यानी प्लेन सीमेंट कंक्रीट चार क्वांटिटी है 13.67 क्यूबिक मीटर, ठीक है। तो ये था आज के लिए टॉपिक। अगर किसी ने आज तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें।
جی اس طرح کا اسکول بنانا ہے، ٹھیک ہے، یہ اسکول کا اسٹیمیٹ ہے، یہ اس کا آرکیٹیکچر ڈرائنگ ہے، ٹھیک ہے۔